Why? Alright, so you guys, it's the one and only Aniket Bohra. Welcome back to another vlog. I hope कि आप सब ठीक है, तंदुरुस्त होंगे, and I am back with another vlog. Okay, so guys, sorry मैं बहुत टाइम से vlog अपलोड नहीं कर पाया, cause अभी फिलहाल मेरी एग्जाम चल रही थी, अभी एग्जाम खत्म हो गई है, अभी एंजॉय करते हैं, व्लॉग्स पे व्लॉग्स डालेंगे, एंड दैट्स इट. अभी आज का व्लॉग है ना, कुछ व्लॉग नहीं है, आज है ना एक अनबॉक्सिंग वीडियो है. जैसे कि है ना, सबके लाइफ में एक इंस्पिरेशन होती है, मेरे भी एक इंस्पिरेशन है दानिश ज़ेहन, जो हमारे दिल में अभी तक है. एंड हमें ना मैंने उनके ना एक ना अभी उनके भाई ने ना फैम्ब्रो मर्च लॉन्च किया था, तो मेरा पार्सल मिला है, पार्सल आया रैपिड डिलीवरी की तरफ से, एंड आज इसका अनबॉक्सिंग करेंगे एंड सिनेमैटिक देखेंगे इसका कैसा है. सो लेट्स स्टार्ट. देख सकते हो आप, लेजेंड नेवर रियली डाइज, सही बोला. एंड ये पीछे फैम्ब्रो मर्च लिखा है, फैम्ब्रो आर्मी. सो इसको बहुत क्वालिटी कपड़े क्लोथ का मटेरियल बहुत ही मस्त है, जैसे कि आप देख सकते हो. तब तक के पीछे डिजाइन है फैम्ब्रो आर्मी का, एंड द लेजेंड नेवर रियली डाइज. एंड इसको पहनते हैं, देखते हैं. ओके, सो जैसे आप देख सकते हो, लेजेंड नेवर रियली डाइज बहुत मस्त है, कपड़े का क्वालिटी बहुत ही ऑसम है. एंड ये पीछे का डिजाइन आप देख सकते हो, फैम्ब्रो आर्मी, वी आर द मेंबर ऑफ फैम्ब्रो आर्मी. एंड गाइस, जैसे कि आपने टी शर्ट देखी, बहुत मस्त है. एंड ये टी शर्ट का कॉस्ट है ना अप्रॉक्सीमेटली ना 500 रुपीज़ है. अगर आप मुंबई में रहते हो तो 500 रुपीज़ में आपको मिल जाएगी. एंड अगर आउट स्टेट के रहते हो, महाराष्ट्र के बाहर रहते हो, तो 50 रुपीज़ है ना डिलीवरी चार्ज लगेगा. एंड ये टी शर्ट तो बहुत ही मस्त है, बहुत अच्छी है. एंड तब तक हम इसका सिनेमैटिक एंजॉय करते हैं. अभी फिलहाल हम हमारी लोकेशन पे पहुंच चुके हैं, जहाँ पे हम सिनेमैटिक शॉट लेने वाले हैं. एंड हाँ, यहाँ पर आपको याद होगा, मैंने एक DIY का भी वीडियो बनाया होगा, सो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा. एंड जाओ, जाके देखो और शेयर करो. don't forget to hit a like, comment down below and वीडियो को शेयर करना मत भूलना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स के साथ. एंड अगर आप चैनल पे नए हो, जाओ जाके सब्सक्राइब करो, लाल वाला बटन है उस पे मारो एंड बेल आइकन दबाओ. बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहो, ऐसे ही बेहतरीन वीडियो लाते रहूँगा. तब तक के लिए बाय.